फजल रहीम साहब, ये क्या हुआ उस दिन? सर ये तो बस अचानक हादसा था, अचानक हादसा हुआ। ये घर था आपका, ये मकान था? ये सारा आपका मकान खत्म हो गया? चरगान हो दगाओ दुकान हो डबल वर्ष का करियानी हो, ये करियाने और मुर्गियों का अच्छा दुकान था। और ये आपका सारा, इसमें मुर्गी भी आपका क्या है? सब खत्म हुआ है। कोई जानी नुकसान, कोई और कुछ जानवर भी था यहाँ पे या नहीं? खत्म हो गया। कितना जानवर गया? 5-6 सब बकरा था या गाय? खड़े चरगान तकरीबन सही 40-50 मुर्गियाँ और 7 करियाने की दुकान थी जी। मेरा घर में पानी आ गया, दरवाजा खोल दिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। We need you to come and support the people who are suffering due to the floods that have created havoc. Please come support One Ummah's emergency appeal for the brothers and sisters who are battling with the floods and the aftermath.